यहाँ बैलहोंगल में यहाँ पर मौजूद हैं और यहाँ पर लोगों की राय जानने की कोशिश कर रहे हैं, जहाँ पर भाजपा कांग्रेस जगदीश शेट्टर मृणाल हेब्बाड़कर की बात चल रही है। ಮತ್ತೆ ಬಿಜೆಪಿ ಈಗ ನೋಡಕತ್ತೀರಿ ನೀವು ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ನ ಐದು ಗ್ಯಾರಂಟಿಗಳು ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೈತಿ, ನೀವು ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ಗೆ ಕೊಡ್ತೀರಾ? ಮತ್ತು ಬಿಜೆಪಿ ಕಡೆನೂ ಈಗ ಏನೇನು ಅವ್ರು ಹೇಳಿದಾರಲ್ಲ, ನೀವು ಯಾವಾಗ ಓಟ್ ಕೊಡೋದಂತ? ಯಾಕಂದರೆ ಇಲ್ಲಿ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಪಾರ್ಟಿಗಳಿಗೆ ಫೇವರ್ ಮಾಡೋದ್ ಮಂದಿ ಇರ್ಬೋದು, ನೀವು ಹೇಳಿ ಸರ್. ನಾವು ಸತ್ಯನೇ ಹೇಳಿದವ್ರೆ, ನಾವು ಯಾರು ಮಾಡಿದ್ರಿ? ಅವ್ರ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ನೇ ಹೇಳಿದ್ರಿ, ಬಿಜೆಪಿ ಹೇಳಿದ್ರು. ಆದರೆ ಏನೈತಿ, 100% ಬಿಜೆಪಿನ ಮಾತು. ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ನು ಮಾಡಂಗಿಲ್ಲ, ಬಿಜೆಪಿನು ಮಾಡಂಗಿಲ್ಲ, ಅಂದ್ರೆ 100% ಬಿಜೆಪಿ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಮತ್ತೆ ಇಲ್ಲೇ ಕರ್ನಾಟಕ ಸ್ಟೇಟ್ದಲ್ಲಿ ನೀವು ಯಾರು ಸರ್? ಯಾಕಂದ್ರೆ ಬಸ್ಸನ್ನು ಇದೆ, ಎಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲಿ ಹೋಗ್ಬೋದು, ಎಲ್ಲ ಇದು ನೋಡಿದ್ರಿಂದ ನೀವು ಯಾರಿಗೆ ಪಾರ್ಟಿ ಕೊಡ್ಬೇಕು? ಸಿದ್ದರಾಮಯ್ಯ ನಿಮ್ಮ ಮತ ಸಿದ್ದರಾಮಯ್ಯಗೋ ಮೋದಿಗೋ, ಮೋದಿಗೆ ಹಾಕ್ಬಿಡ್ತಾರೆ. ಮೋದಿ ಗುರ್ತು ಏನೈತೆ? ಮೋದಿಗೆ ಹಾಕ್ತಾರೆ ಅಂದ್ರೆ ಯಾಕೆ ಹಾಕ್ತಾರೆ ಮೋದಿಗೆ? ಗ್ಯಾಸ್ ಅದು ಫ್ರೀ ಮಾಡಿದಾರ? ಗ್ಯಾಸ್ ಫ್ರೀ ಮಾಡಿದಾರ? 4 ರೂಪಾಯಿದಿಂದ 11 ರೂಪಾಯಿಗೆ ಹೋಗಿದ್ರಿ, ಮತ್ತೆ ಗ್ಯಾಸ್ ಈಗ ಫ್ರೀ. ನೀ ಯಾವ ಯಾರಿಗೆ ಹಾಕಿ? ಎರಡು ಸಾವಿರ ರೂಪಾಯಿ ಉಪಯೋಗ ಬಿಡಾದಿತ್ತು ನಿಮ್ ಬರಾದ ಅಕೌಂಟಿಗೆ 2,000 ರೂಪಾಯಿ ಫ್ರೀ ಬರಾದ್ರಿ? ಟಿಕೆಟ್ ಕೊಡತ್ತಾರ ಬಸ್ನ್ಯಾಗ? ರೇಷನ್ನಾಗ 5 ಕಿಲೋ ಅಕ್ಕಿ, 10-5 ಕಿಲೋದ ರೊಕ್ಕ ಬರತ್ತಾವ ನಿಮ್ಗ ಅಕೌಂಟಿಗೆ ರೊಕ್ಕ ಬರೋದವ? ಲೈಟ್ ಬಿಲ್, ಲೈಟ್ ಬಿಲ್ ಮತ್ತೆ ಇಷ್ಟೆಲ್ಲ ಫ್ರೀ ಐತೆ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಅದ. ಸಾಹೇಬ್ರ, ಈಗ ಇವ್ರು ಅಂತಾರ ನಾವು ನಮ್ಗೆ ಯಾವುದೇ ರೀತಿಯಿಂದ ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಗಳು ಇಲ್ಲಿ ಶಾಸಕರಿಂದ ಆಗ್ತಾ ಇಲ್ಲ ಅಂತ. ನಿಮ್ ಬೈಲಹೊಂಗಲ್ ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ಆಗತ್ತೆ ಇಲ್ಲೋ? ಯಾವ ರೀತಿ ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ಆಗತ್ತೆ? ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ಎಲ್ಲ ಕಡೆಯಿಂದ ಅನುಕೂಲ ಮಾಡಿಕೊಟ್ಟಾರ. ಅವಾಗ ಏನ್ ಬಿಜೆಪಿ ಇದ್ದಾಗ ಹಂಗಿತ್ತು, ಹಂಗಲ್ಲ ಐತ್ರಿ. ಈಗ ಏನೇ ಬೇರೆ ಏನಾಗೈತೆ ನೋಡ್ರಿ, ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ಅನ್ನಕ್ಕೆ. ಅವಾಗ ಹೆಂಗಿತ್ತು, ಅವಾಗ ಅವ್ರು ಏನ್ ಮಾಡಿದ್ರಿ? ಹಂಗಲ್ಲ ಇವರು ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ಯಾರ, ಕೆರೆ ಇದನ್ನ ನಿರ್ಮಾಣ ಮಾಡಿದ್ರಿ, ರಸ್ತೆಗಳೆಲ್ಲ ಮಾಡತ್ತಾರ್ರಿ, ಕಾಂಕ್ರೀಟ್ ಎಲ್ಲ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ನಮ್ಮಲ್ಲಿ 5 ರೂಪಾಯಿ ಮತ್ತೆ ಕೆರೆನೂ ಇದಾತಲ್ರಿ, ಅದು 5 ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಆಗೈತ್ರಿ. ಕುಂಡಿ ಒಳಗೆ ಯಾರಿಂದ ಆಗತ್ತೆ? ಏನೈತಿ, ಯಾರ ಮನಸ್ಸಾರನಾಗ ಮನಸ್ನಾಗ ಏನ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಬಿಜೆಪಿನೋ ಏನ್ ಯಾವ್ದು ಹಕ್ಕಾಗ ಏನ್ ಹಾಕದ್ ಹಾಕತ್ರ? ಹಕ್ಕುವಾಗ ಹಾಕ್ತಾರೆ ಓಟ ಕಳೆ. ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಚಲೋ, ಬಿಜೆಪಿ ಚಲೋ? ನಾ ಬಿಜೆಪಿ ನೋಡ್ರಿ, ಬಿಜೆಪಿ ಬಿಜೆಪಿಗೆ ಹಾಕ್ತಾರೆ. ಯಾಕೆ ಬಿಜೆಪಿಗೆ ಹಾಕ್ತಾರೆ? ಯಾಕಂದ್ರೆ ನಮ್ಗೆ ಅದ್ರಾಗ ಮಾತೇ ಇಲ್ಲ ಬಿಡ್ರಿ. ವಾಟ್ ಅಂದ್ರೆ ಬಿಜೆಪಿ ಹಾಕೋದು ವಾಟ. ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ಗೆ ಯಾಕೆ ಹಾಕ್ಯಾರೆ? ಮತ್ತೆ ಇದೆಲ್ಲ ಫ್ರೀ ಮಾಡ್ಯಾರ ಸರ್, ಕರೆಂಟ್ ಬಿಲ್ ರೀ, ಗ್ಯಾಸ್ ಬಿಲ್ ಎಲ್ಲ ಫ್ರೀ. ಯಾರದಾರ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಇಂದ ಯಾರು ನಿಂತಿದಾರ? ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಸಿದ್ದರಾಮಯ್ಯ ಇಲ್ರಿ, ಮಹದೇಶ್ ಕೌಜಲಿಗೆ ರೀ. ಮಹದೇಶ್ ಕೌಜಲಿಗೆ, ಮಹದೇಶ್ ಕೌಜಲಿ ಅವ್ರು ಮೃಣಾಲ್ ಹೆಬ್ಬಾಳ್ಕರ ನಿಮ್ಮ ಲೋಕಸಭಾ ಕ್ಷೇತ್ರದ ಅಭ್ಯರ್ಥಿ ಮೃಣಾಲ್ ಹೆಬ್ಬಾಳ್ಕರಿಗೆ ನೀವು ಮತ ಹಾಕೋರು. ಏನ್ ನಡ್ದೈತಿ ನಿಮ್ ಊರಾಗ? ಏನಿಲ್ರಿ, ನಾವು ಮ್ಯಾಲಿನ ಮಾತ್ರ ಮೋದಿ ಬರ್ಬೇಕಂತ ನಮ್ಮ ಆಸೆ ಐತಿ. ಮ್ಯಾಲ್ ಮೋದಿ ಬರ್ಬೇಕು? ಮೋದಿ ಯಾಕೆ ಬರ್ಬೇಕ್ರಿ ಮ್ಯಾಲೆ? ಗ್ಯಾರಂಟಿ ಸಿಕ್ಕೈತೆ, ಗ್ಯಾರಂಟಿ ಕೊಡ್ತಾರ್ರಿ? ನಾವು ಇಲ್ಲಿಂದ ವಿಚಾರ ಮಾಡೋದಲ್ಲ, ಮೇಲಿಂದ ವಿಚಾರ ಮಾಡ್ತೇವೆ. ತೇಜಸ್ವಿ ಲೋಕ ಹೈ ಹಮಾರೆ ಪಾಸ್, ಕಿತ್ನೆ ಶಾನದಾರ್ ವಿಚಾರ ರಖತೆ. ಇಲೆಕ್ಷನ್ ಬಂದೈತೇವು, ಇಲೆಕ್ಷನ್ ಬಂದ ಯಾರಿಗ ಮತ ನಿಂದೇವ ನಮ್ದ್ರಿ? ನೀ ಯಾರಿಗ ಮತ ಹಾಕ? ಯಾರ ಮರ್ತೇನೆ ಯಾರ? ನಾವ್ ಬಡಬದ್ರಿ. ಬಡಬದ್ರ ಯಾರಿಗೆ ಯಾರಿಗ ಮತ ಹಾಕಕ್ಕೆ ಬಂದಿ? ಏನಿಲ್ಲ, ಈಗ ಹಸ್ತಕ್ ಹಾಕೊಂತ ಬಂದೇವ್ರ. ಯಾರಿಗಂತಾರ? 2,000 ರೂಪಾಯಿ ಸಿಗತಾವ ನಿಮ್ಗೆ? ಹ್ಞೂ ರೀ.
ಏನು ಸವಲತ್ತುಗಳು ಸರ್ಕಾರದ ಸವಲತ್ತುಗಳು ಸಿಗತ್ತೆ ಅವ್ರದ್ದು ಇದು ಮಾಡ್ಬೇಕಂತ ಅನಿಸ್ತದೆ ಬಿ ಎಸ್ ಪಿಗೆ ಹೋಗಕ್ಕೆ ಯಾಕೆ ಹಾಕ್ಬೇಕು ಬಿ ಎಸ್ ಪಿಗೆ ಒಳ್ಳೆ ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ಯಾರ ಮಾಡಕತ್ತಾರು ಅದಕ್ಕೆ ಮಾಡ್ಬೇಕಂತ ಮಾಡಿದ್ರು ಸರಿ ನಿಮಗೆ ಬಿ ಎಸ್ ಪಿಗೆ ನೀವು ಮಾಡಬೇಕು ಒಂದು ಇದನ್ನು ಮಾಡ್ಬೇಕಂತ ಅಂತಂದು ಹ್ಞೂ ನಿಮಗೆ ಬಿ ಎಸ್ ಪಿ ಬಗ್ಗೆ ಏನು ಗೊತ್ತದ ನಾ ಮೋದಿ ಮೇಲೆ ಬರೋಸ್ ಮೋದಿ ಮೇಲೆ ಬರೋಸ್ಕಾಗ ಆನಿಗೆ ಓಟಕ್ಕೆ ರೀ ಆನಿಗೆ ಓಟಕ್ಕೆ ಸರಿ ತಮಗೆ ಬಹುಜನ ಪಾರ್ಟಿ ಬಗ್ಗೆ ಈ ಚುನಾವಣೆಗೆ ಯಾಕೆ ಯಾರಿಗೆ ಯಾರಿಗೆ ಓಟ್ ಹಾಕ್ತೀರಿ ನೀವು ಮೋದಿಗೆ ಹಾಕ್ತಾರೋ ಸಿದ್ದರಾಮಯ್ಯ ಹಾಕ್ತಾರೆ ಮೋದಿ ರೈತರ ರೈತರ ಬಗ್ಗೆ ಅವ್ರು ಮೂರು ಕಾಯ್ದೆ ತಗೊಂಡ್ ಬಂದಿದ್ರಲ್ಲ ಅದರ ಬಗ್ಗೆ ಪ್ರೊಟೆಸ್ಟ್ ಆಗಿತ್ತು ಪೂರ್ತಿ ಇಂಡಿಯಾದಲ್ಲಿ ಅವ್ರ ವಿರೋಧಕ್ಕೆ ಮೋದಿ ಏನ್ ಕಾಯ್ದೆ ತಗೊಂಡ್ ಬಂದಿದ್ರ ಅದರ ವಿರೋಧ ಬಗ್ಗೆ ಮತ್ತೆ ನೀವು ಕಿಸಾನ್ ಬಗ್ಗೆ ಚಲೋ ಕಾಯ್ ಅವ್ರು ಮಾಡಿದಾರ ಅಂತ ಹೇಳ ಅವರೆಲ್ಲ ಚಲೋ ಒಳ್ಳೆ ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ಯಾರ ಆದ್ರೆ ನಮ್ಗೇನ್ರಿ ಮೋದಿ ಸರ್ಕಾರ ಬರ್ಬೇಕು ಅನ್ನೋದು ಒಂದು ಉದ್ದೇಶ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಕಳೆದ ಸರ್ ಇನ್ನು ತಾವು ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಅನ್ನು ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಏನ್ ನಡೀತಾ ಇದೆ ಯಾವ ರಾಜಕಾರಣ ಸರ್ ಮಂಡಿ ಮನಸ್ಸಿನಾಗ ಅಂತೂ ಇದು ಜಾತಿವಾದಿ ಪಕ್ಷಕ್ಕಿಂತ ಜಾತ್ಯಾತೀತ ಪಕ್ಷ ಈಗ ಬಟ್ ಅವ್ರು ಅದನ್ನ ಉಪಯೋಗ ಮಾಡ್ತಾರೆ ಅಂದ್ರೆ ಯುವಕರಿಗೆ ಉಪಯೋಗ ಮಾಡ್ತಾ ಇಲ್ಲ ಈಗ ಸದ್ಯಕ್ಕೆ ಯುವಕರು ಅದನ್ನ ಉಪಯೋಗ ಅಂದ್ರೆ ಮೋದಿ ಅವರು ಉದ್ಯೋಗದವ್ರಿ ಎಲ್ಲಿ ಉದ್ಯೋಗದವ್ರೇಟ್ ಐತಲ್ಲ ವಿದ್ಯಾವಂತ ಯುವಕ ಎಲ್ಲಿ ವಿದ್ಯಾವಂತ ಯುವಕ್ರಿ ಇನ್ನೂ ಮುಗಿದಿಲ್ಲ ಅವ್ರ ವಿದ್ಯಾವೇತನ ಇನ್ನೂ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿನ ಐದಾರ ಅವ್ರ ಮುಗಿದ ಮೇಲೆ ಅವ್ರನ್ನ ಕೇಳ್ರಿ ನೀವು ಕ್ವಶನ್ ಈಗ ಇವ್ರ ಈ ಕಲ್ಯಾಕತ್ತಾರ ಅಂದ್ಮೇಲೆ ಇವ್ರಿಗೆ ಈ ಕ್ವಶನ್ ಕೇಳಬಾರ್ದು ನೀವು ನಾವು ದುಡ್ಯಾರ ನಮ್ಮನ್ನ ಕೇಳ್ರಿ ಏನ್ ಇಡಾಗತ್ತ ಅಂದ್ರೆ ನಮ್ಮನ್ನ ಕೇಳ್ರಿ ಹೇಳ್ರಿ ಜೈಸಾಕಿ ಸಭಿ ಜಾನತೆ ಹೇ 2024 का चुनाव नजदीक है 7 मई को है और भाजपा और कांग्रेस उमूमन अगर ये दो पार्टियां देखी जाए तो मैदान में है हम सुबह से बेलगाम हलका यानी कि बेलगाम कॉन्स्टिट्यूंसी में घूम फिर कर हमने जायजा लेने की कोशिश की बैलहंगल हो सौदत्ती हो गोका के राह पर है और कई जगह छोटे छोटे देहात भी हैं जहां पर हमने जाकर वहां पर आवाम से उनकी राय जानने की कोशिश की बहरहाल हमारे साथ मौजूद हैं रत्नाकर गौड़ी साहब जो स्वराज समाचार से हैं और आज हम इसी पर बात करते हैं क्योंकि बहुत करीब से हमने आवाम को देखा आवाम की राय को जानने की कोशिश की रतन भाई हमने जो देखा है यकीनन कांग्रेस और भाजपा मैदान में है कुछ जगह पर लोगों ने कांग्रेस की बात कही तो कई सारे छोटे देहातों में व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी का हमने असर देखा और 370 जैसी बात छोटे छोटे देहातों में जहां पर लोगों को कुछ भी मालूम नहीं है ऐसी जगह पर की और ये आपको नहीं लगता कि वाकई एक फिक्र करने की बात है जिस तरह से संविधान बदलने की बात भाजपा की जानिब से की जा रही है लोग ये उम्मीद भी कर रहे हैं कि इस बार अगर सत्ता परिवर्तन होता है तो बहुत अच्छा है लेकिन जिस तरह से ग्राउंड रिपोर्ट अब कांग्रेस कहाँ तक ये ग्राउंड रिपोर्ट का समझ पा रही है ये अपनी जगह पर है लेकिन इस तरह की तस्वीर देखी जा रही है कि देहात में भी कहीं तो भी लोगों में हमने देखा कि 370 हो राम मंदिर हो अभी भी लोगों के जहन में है 5 गारंटी है जो कांग्रेस की जानिब से दी गई है आज वो उसका फायदा पूरा लेने के बावजूद भी कुछ लोग हम मोदी को ही वोट देंगे कि हमने भी जाकर देखा कि कम उम्र के नौजवानों को या फिर बुजुर्गों से भी बात की और जिस तरह से एक ईवीएम को भी दोष दिया जाता है ईवीएम का तो दोष मुझे फिलहाल तो नजर नहीं आ रहा वो यकीनन वो अब टैंपरिंग है अपनी जगह पर है लेकिन लोगों के जहन में यानी कि देहात में हम यहाँ पहुंचे हुए हैं वो भी रामदुर्ग सौंदती और मनवल्ली और बैलहंगल जैसे छोटे गाँव के देहातों में हमने देखा जहाँ पिछड़ी जाति के लोग भी मोदी की बात कर रहे हैं हिंदू राष्ट्र की बात कर रहे हैं 370 की बात कर रहे हैं और कांग्रेस कह रही है कि इस बार 200 भी पार नहीं करेगी मुझे तो फिलहाल तो ये ग्राउंड रिपोर्ट आज जो हमने की मुझे नहीं लगता कि कहीं तो भी जो मोदी ने जो जहर
घोला है वो निचली सतह तक पहुंच चुका है, निचले आवाम के निचले तबके, जबकि पिछड़ा तबका, जबकि उनके रहने के और उनके खाने पीने के आज भी लाले पड़े हुए हैं, लेकिन उसके बावजूद भी वो ये कहते हैं कि हमको राम मंदिर मिला है और हमें 370 का बताओ, कश्मीर के 370 को वो यहाँ पर बता रहे हैं कि 370 को लाया है मोदी साहब ने। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि कांग्रेस को कहीं तो भी बैठकर एक बार फिक्र लम्हे फिक्र करने की ज़रूरत है, क्योंकि ये बहुत नीचे तक जाकर काम कर चुके हैं। अभी हमने बैलोंगल में देखा कि एक नाटक जो वो सर्कल पे किया जा रहा था और मोदी को वोट देने की बात कही जा रही थी, जो गारंटियां कांग्रेस लाई हुई है उन्हीं गारंटियों को मोदी की गारंटी कहकर पेश किया जा रहा है। मुझे लगता है कि कांग्रेस को इस पर वाकई संजीदगी से, क्योंकि वक्त तो बहुत कम है। वही हमने देखा कि कई सारे खवातीनों को, औरतों को हमने बात किया जिसमें उन्हें कांग्रेस की पांच गारंटियां गिनाई, लेकिन वो पांच गारंटियां तो ले रहे हैं, वो शक्ति योजना के तहत मुफ्त सफर भी कर रहे हैं, 2,000 रुपये भी उन्हें मिल रहा है, 5 किलो चावल के पैसे भी उन्हें मिल रहे हैं और मुफ्त बिजली भी हासिल हो रही है। इसके बावजूद, ये तमाम सहूलतें हासिल करने के बावजूद कुछ खवातीन हमें मोदी को ही वोट देंगे, तो इस तरह की जो मानसिकता हमें देखने को मिली, वाकई इस पर सोचने वाली बात है और ये फिक्र करने वाली बात है। मुल्क को किस दिशा में लेकर जाएंगे ये मालूम नहीं, तो आप इस पर क्या कहेंगे बताइए। भाई तो ये किस में ऐड करूंगा मैं, अभी कांग्रेस गारंटी तो दे रही, गारंटियों को किसके तरफ कैसे क्या कर रहे, कैसे लेके जाएगी आगे वो देखा जाएगा। आज तो फिलहाल में कांग्रेस फील्ड में उतरने की बहुत जरूरत, रास्ते से चलने के बाद ये चलने से काम नहीं होगा, लोगों को दिशा लेके चलना चाहिए, लोगों को एक नैरेटिव कांग्रेस का एक मुद्दा होना चाहिए, एक पॉलिसी होना चाहिए, लीडरों को साथ में लेके जाना चाहिए, लोगों को साथ में लेके जाना चाहिए। कांग्रेस को बहुत कुछ है आज, ये मुझे लग रहा है ये सब माहौल देख के कांग्रेस को 20 साल तक सत्ता नहीं मिलेगी, मुझे यकीन होने लगा है। नहीं ऐसा तो नहीं है, लेकिन हमने जो देखा है वो भी सच्चाई है कि देहात में छोटे छोटे गांव में हमने जब देखा कि पिछड़ा तबका बिल्कुल उनके पास सहूलतें नहीं है बिल्कुल किसी तरह की, अगर वो सहूलतें ले भी रहे हैं तो वो कांग्रेस ही की सहूलतें ले रहे हैं, क्योंकि देहात गलियों में जहाँ पर बसी जाती है वहाँ से महिलाएं हैं मुफ्त में सफर तो कर रही है, इसके बावजूद भी वो मोदी की बात करते हैं, सोचने के काबिल है कि मुल्क किस दिशा में जा रहा है। वाकई जैसा कांग्रेस दावा कर रही है कि इस बार भाजपा 200 पार भी नहीं करेगी, लेकिन मुझे नहीं लगता कि अगर वो 200 पार तो चलिए 250 और 272 इनके अगर अक्सरियत बना भी लेती है मुश्किल से, तो भी कांग्रेस के लिए यह एक अच्छा मौका कह सकते हैं। लेकिन अगर जिस तरह का दावा भाजपा कर रही है कि नहीं 400 पार, अगर इस तरह का 2/3 मेजोरिटी लेती है तो मुल्क वाकई किस दिशा में जाएगा ये कहना मुश्किल है, क्योंकि निचली सतह पर लोगों में आज भी हमने भाजपा के असर को, यकीन कुछ हद तक कांग्रेस को अगर देखा जाए तो बढ़त तो है, लेकिन क्या वो मुकाबला कर पाएगी यह सवाल आज भी, क्योंकि वक्त बहुत कम है, 7 मई बिल्कुल सामने है, आज पहले चरण का कर्नाटक का वोटिंग हो चुका है, तो इस पोजीशन में अगर देखा जाए तो अभी भी थोड़ा मौका जहाँ जहाँ है वहाँ पर अगर कांग्रेस कन्विंस करने में कामयाब होती है तो हो सकता है तस्वीर बदल जाए, लेकिन ये काम बहुत पहले से करना था, सोशल मीडिया को जिस तरह इस्तेमाल करना था मुझे लगता है कि कांग्रेस नहीं कर पाई। आज हम निचली सतह पर जाकर देखते हैं तो तस्वीर एक अलग है, बिल्कुल खौफनाक है, लोग निचली सतह पर बुजुर्ग लोग जिन्हें तो भाजपा के ताल्लुक से मालूम भी नहीं है, लेकिन ऐसे लोग भी मोदी की बात करते हुए देखा जा रहा है। आप क्या कहेंगे? मोदी बिल्कुल एक मशहूर लोगों वो जो बुद्धा था उसके बारे मोदी जी सचमुच में एक लोकप्रिय नेता है, उसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन वो जो दिशा देना था वो नहीं हो पा रही है, लोगों को जो विजन था जो उन्होंने बातें कही है मोदी जी के ऊपर विश्वास रखे हैं लोगों ने, जो युवा पीढ़ी रखती है, जो मध्यम वर्ग रखते हैं, जो
गरीब तबके के लोग मोदी जी के ऊपर जो भरोसा रखे हैं वो कहीं ना कहीं हमें खरा नहीं दिख रहा है। बिल्कुल, जैसा कहा कि नारातन भाई ने कि मोदी जी पर जो लोगों ने भरोसा रखा है वो यकीनन एक धोखा है, इसने में वो कामयाब, ये इतना सच है। और कांग्रेस सच होने के बावजूद भी वो अपनी सच्चाई को पेश करने में नाकाम हुई है, ये भी उतना ही सच है। अगर एक इसके अंदर इत्मीनान बख्शे अगर एक बात देखते हैं तो जिस तरह से मान लो 272 अगर अक्सरियत भाजपा लेती है, इनके मोदी हुकूमत लेती है, और कांग्रेस एक सशक्त यानी कि एक पावरफुल अपोजिशन के तौर पर खड़ी हो सकती है तो भाजपा के लिए ये मुश्किल होगी। जिस तरह की हिंदुत्व हिंदू राष्ट्र की बात की जाती है तो हिंदू राष्ट्र नहीं हो सकता, संविधान को बदलने की बात जिस तरह कही गई है संविधान नहीं बदला जा सकता, मुसलमानों को दूसरे दुय्यम नागरिक करने की या मुसलमानों का वोटिंग राइट, मुसलमानों को मुख्तलिफ अलग अलग तरीके पर एक चीज़ है, मुसलमान एक तरफा कांग्रेस को तो वोट कर रहे हैं लेकिन दूसरे तबके के लोग कहीं तो भी भाजपा की तरफ झुकाव आज भी देखने को मिलता है, जिसे बदलना बहुत ज़रूरी है लेकिन वक्त कम है। तस्वीर क्या हो कराती है ये तो 7 मई के चुनाव के बाद ही आपके सामने आएगी, लेकिन इतना तो सच है कि ग्राउंड लेवल पर आज भी भाजपा का और मोदी का असर देखने को मिल रहा है। यकीनन कांग्रेस के मकबूलियत में इजाफा हुआ है, पॉपुलैरिटी में इजाफा हुआ है, लेकिन एक बहुत हद तक यानी कि सत्ता को परिवर्तन करके भाजपा को गिरा कर कांग्रेस हुकूमत में आएगी मरकज में, ये तो तस्वीर मुझे तो फिलहाल नज़र नहीं आई। आज सुबह से जो रहा हमने एक जायज़ा लिया, आवाम की राय जानने की कोशिश की, छोटे छोटे गलियों देहातों में हम गए जहाँ तक दूसरी पार्टी के लोग गए नहीं गए मालूम नहीं, लेकिन इतना ज़रूर देखा हमने कि व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी का असर बिल्कुल हुआ है। और छोटे देहातों गलियों में जहाँ पर लोग बिल्कुल सुबह से शाम तक खेतों में खलियानों में अपना वक्त गुजारते हैं, ऐसी गरीबी की भी हालत में हमने मोदी का नाम लेते हुए देखा। 370 जैसे कलम के बारे में बात करते हुए देखा, जो भी है, लेकिन कांग्रेस को बढ़त तो है लेकिन वो सत्ता परिवर्तन करने के करीब है ऐसा मैं नहीं मानता। बस आज का यही आपके सामने लेकर आए रतन गोंडी और मैं खुद इकबाल जकाती। आज हमने बेलगाम के एक हिस्से में घूम फिर कर देहात करियों में जाकर आवाम की राय जानने की कोशिश की। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।